हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल में मिमिक्री अड्डा। आज हम देखेंगे कि जो माइक की साउंड होती है, जो सिस्टम्स लगते हैं फंक्शंस में या किसी भी जार्गन्स में, तो उसमें जो साउंड आती है, एको साउंड आती है, वो कैसे आती है। हेलो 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 हेलो, 1 1 1 1 2 2 2 2 3 3 3 3, चेक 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 चेक, 1 1 1 1 2 2 2 2 3 3 3 3 3, हेलो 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 हेलो, चेक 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 check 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 check, 1 1 1 1 2 2 2 2 3 3 3 3, hello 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 hello, thank you so much.